मैं आपका दोस्त कैलाश हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल स्टेटस कैलाश हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं अरुण आपको आरो याद कर रही है गर्लफ्रेंड, प्लीज़ आप अपना फ़ोन उठाइए। तो इस तरह इस नेम की देख कर आए हूँ। अगर आपका नाम अरुण है तो आप इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए, या फिर आपका नाम और है तो भी आप इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए। आपके समझ में आ जाएगा रिंगटोन किस तरह बनाई जाती है और इस रिंगटोन को डाउनलोड कैसे करना है उसके वीडियो में बीच में बताया गया है। आप वीडियो में एंड तक बनेंगे। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिना देरी करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर को ओपन वो कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में लिख देना है काइन मास्टर। चलो मैं लिख देता हूँ काइन मास्टर। ये काइन मास्टर लिखने के बाद ऐसा आ जाएगा। ये एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड को करनी है। मैंने ऑलरेडी वो डाउनलोड करा हुआ है मेरे फ़ोन के अंदर। आप इसको 64 MB है और रेट बहुत ही अच्छी है दोस्तों। 3 रेट चल रहा है, 100 मिलियन डाउनलोड्स है इसका दोस्तों। बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन के साथ आप बहुत स्टेटस वीडियो भी बना सकते हो। चलो मैं मेरे फ़ोन के लिए इसको ओपन वो करता हूँ। चलो मैंने मेरे फ़ोन के लिए इसको ओपन वो कर लिया। ओपन करने के बाद आपके सामने से इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। फिर आपको तीनों में से एक साइज़ को चुन लेता, कोई सा भी आप एक साइज़ है वो ले लेना है। चलो मैं 16:9 ले लेता हूँ। लेने के बाद आपके सामने से इंटरफेस आएगा। फिर आपको मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। सॉरी मेरा नेट थोड़ा स्लो चल रहा है। ये बिना नेट के सबसे पहले आप जब ओपन करोगे तो आप खुलेगा नहीं। आपके फ़ोन के अंदर नेट है वो चालू कर देना है आपको। चलो ये हो गया। अभी आपको मीडिया वाले ऑप्शन पर देना है, फिर बैकग्राउंड ले लेना है। चलो मैं इनमें से कोई ये बैकग्राउंड है वो ले लेता हूँ। चलो मैंने ये बैकग्राउंड है वो चूज़ कर लिया। आप भी कोई सब इनमें से एक चूज़ है वो कर लेना है। फिर इस बैकग्राउंड की सीमा आपको इसको आगे बढ़ाते जाना, आगे बढ़े जो ऊपर ये 25, 26, 27, 28, इसको 28 पर लाकर 28 सेकंड पर लाकर छोड़ वो देना है। फिर आपको दोनों उंगलियों से बीच को इसे स्लो डाउन करके इसको छोटा बना लेना है। फिर आपको बैकग्राउंड म्यूजिक लेना है। आप कोई सा भी बैकग्राउंड म्यूजिक है वो ले सकते हो जो आपके पसंद में आए। चलो मैं ले लेता हूँ कोई सा भी। चलो आपको जो अच्छा लगे वो आप बैकग्राउंड म्यूजिक का वो ले सकते हो। चलो आप सॉरी आपको जो बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा लगे। सॉरी मुझे अभी मिल नहीं रहा है दोस्तों। चलो मैं कोई सा भी इनमें से बैकग्राउंड म्यूजिक का बोले। सॉरी दोस्तों, बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत नहीं मिल रहा है मेरे पास। बहुत सारे बैकग्राउंड म्यूजिक इसके सामने। चलो ये मिल गया। चलो ये बैकग्राउंड म्यूजिक मिल है। इसकी सीमा आपको थोड़ी धीमी कर देनी है। इसकी सीमा 40 के बीच, 40 के थोड़ी मध्य रखनी है। चलो सॉरी 32, 33, 34 वो रख दिया मैंने। अभी आपको एक क्लिप है लेने। ये मैंने क्लिप ले ली। अभी इसकी सीमा आपको 200 वो कर देनी है। चलो इस तरह की वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा दोस्तों, इसलिए मैं जल्दी बना लेता हूँ। आप वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए। और इस रिंगटोन जो मैं बना रहा हूँ इसको डाउनलोड करने के लिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दी गई है, वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड वो आप कर लेना। चलो अभी मैं आपको सुनाता हूँ कि रिंगटोन वो किस तरह की बनी है। गर्लफ्रेंड आरो आपको याद कर रही है, आप अपना फोन उठाइए। अरुण आपकी गर्लफ्रेंड आरो आपको याद कर रही है। तो दोस्तों कैसा बना है वीडियो? अगर आपको ये इस रिंगटोन को डाउनलोड करना है तो आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन दी गई है, वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड mp3 में वो कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।